हेलो दोस्तों आपके लिए मैं एक नई वीडियो लाया हूँ। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इसका ये पावर बटन काम नहीं कर रहा। ये देखें, ये किसी भी तरह काम नहीं कर रहा है। और जब मैं इसकी बैटरी निकाल के लगाता हूँ तो ये ऑन हो जाता है। सही है दोस्तों, तो इसका पावर ऑन ऑफ बटन का मसला है, वो मैं आपके सामने, ये देखें, ये बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा है। तो दोस्तों मैं आपको ये फॉल्ट 100% सही करके दिखाऊंगा, तो जुड़े रहिए वीडियो के साथ। कि जो पावर का सलूशन है वो हम आपको बताएंगे। दोस्तों पावर ऑन ऑफ का सॉल्यूशन था ये देखें, इस डायोड पे आपने ऊपर के साइड जंपर लगाना है। अगर इससे भी काम ना चले तो आपने, अब आप इधर आ जाएं, ये जो इसकी सबसे पहली वाली है इसमें आपने लगाना है और यहाँ वैसा का वैसा ही रहेगा। इस बटन के अंदर आपने सोल्डरिंग से लगा देना है। ये बटन है ऑन ऑफ का, इस बटन के ऊपर आपने लगा देना है और ये फिर अच्छी तरह से वर्क करेगा। देखें, ये इसके पावर ऑफ का, ऑन ऑफ का बटन है। मैं दबा के दिखाता हूँ। ये देखें, ये अब अच्छी तरीके से काम कर रहा है। ये है इसका पावर ऑन ऑफ का बटन जो मैंने रिपेयर किया है। ये देखें, ये ऊपर वाला अलग है और ये नीचे वाला अलग है। सही है दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करके पूछा करें कि हमारी वीडियो कैसी लगती हैं। थैंक फॉर वॉचिंग।